हेलो फ्रेंड, आज हम आप लोग को बताते हैं न्यू हेयर स्टाइल कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले यदि किसी के बाल कम हों, उनको ज़्यादा घना बनाने के लिए सबसे पहले उसको क्रिम्पिंग करें। देखिए हम ऐसे क्रिम्पिंग कर रहे हैं। ये क्रिम्पिंग मशीन है। देखिए ऐसे बाल थोड़ा थोड़ा बाल लेकर ऐसे धीरे धीरे क्रिम्पिंग किया जाता है, जिससे बाल ज़्यादा भी लगते हैं और ऐसे टेढ़े टेढ़े से हो जाते हैं, अच्छे भी लगते हैं। ऐसे धीरे धीरे सबसे पहले क्रिम्पिंग कर लेंगे। क्रिम्पिंग करने के बाद चोटी कर लेंगे। चोटी करने के बाद कंघी की सहायता से एक एक लेयर लेकर ऐसे पूरा बाल बना लेंगे। देखिए जैसे हम बना रहे हैं। बाल ऐसे बनाने के बाद टिप टॉप लगा देंगे। ऐसे ही बाल उस साइड बना लेंगे। दोनों साइड बाल ऐसे बनाकर ला के बीच में टिप टॉप लगा देंगे। देखिए कितना प्यारा लग रहा है।